अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी तो मेरा नाम फरहान। आज इतवार का दिन है और मैं जा रहा हूँ अपनी बाइक की सर्विस करवाने और आप भी चलें। और मौसम माशाल्लाह चेक कर लें आप, क्या हवा चल रही, ठंडी ठार, साफ़ सुथरा वाइट मौसम हो गया बिल्कुल। अभी हम जा रहे हैं सर्विस करवाने, आपको भी लेके चलते हैं। चलें, सबसे पहले हम इसको वॉश करवाने लेके जाएंगे, फिर हम लेट जाएंगे इसको सर्विस करवाने बिलाल ऑटो पे। चलते हैं। मौसम बड़ा प्यारा है। अभी मैं और मेरा दोस्त जा रहे सर्विस करवाने, जैसे कि आपको मैंने घर में बताया था। और अभी हम जा रहे हैं, बादल फुल है, बारिश भी हल्की हल्की हो रही है, आंधी तूफान आ गया। आंधी है तूफान नहीं है, जो भी है। अभी हम जा रहे हैं सर्विस करवाने, बाइक को धुलवाना भी है, पर पहले सर्विस करवाएंगे क्योंकि बारिश आ गई फिर फ़ायदा कोई नहीं। इसलिए भी हम पहले जा रहे हैं सर्विस करवाने। आपको वहाँ के भी सारी डिटेल्स चेक करवाएंगे। टुकड़े बचे हैं। ये वही बंदा है जो पिछली बार भी मेरे साथ आया था, पेट्रोल खत्म हो गया था। अभी यहाँ सड़क पार करेंगे हम। सड़क पे हमने पार कर लिया बगैर ब्लॉक बंद किए। अभी ये बाइक चिकनी हो जाएगी। तो सामने रहा बिलाल ऑटो, फ्री वाली सर्विस कराने लगे। ये रहा बिलाल ऑटो। और अभी हम नहीं जाएंगे, हम पहले आगे से चक्कर लगा के आएंगे, फिर हम जाएंगे। आप बहुत बड़े हो यहाँ से पेट्रोल भरवाया। चलिए हम आपको वापस यहाँ से मिलते हैं। मेरे से जी रहा नहीं गया। ये देखें, मौसम इतना कुछ मैक्सी हो रहा था कि मेरा मजबूरा व्लॉग बना रहा हूँ मैं। फिर अभी हम यहाँ से जाएंगे टक ओला। टक बहुत गलत जगह टक आ गया साडा। अभी हम बीच रास्ते में खड़े हैं। चले अब आपको वहाँ मिलते हैं। ये समझदार बंदे, देसी बंदे, बिजली इस्तेमाल फुल तेज बारिश। पहला निकाल दिया कितना दोगे तो पा देना, कहना दोगे तो पा देना। हेलो जी, पै गया पेट्रोल।